हेलो दोस्तों, ये जो नेक बैंड ब्लूटूथ आप देख रहे हैं, इसको आज हम रिपेयर करेंगे। पहले मैं प्रॉब्लम आपको बता दूं। इसमें जो प्रॉब्लम है वो ये है कि पहले ये तो कनेक्ट तो होता है, लेकिन ये जो स्पीकर जो आप देख रहे हैं, इन दोनों में से किसी में भी साउंड नहीं आ रहा है। इन दोनों में से किसी में साउंड नहीं आ रहा है। तो आज हम इसको जो है ना देखेंगे कि इसका स्पीकर ख़राब है कि वायर कहीं से टूटा है। ज़्यादातर तो इस मसला में वायर ही ख़राब रहता है। बहरहाल इसको जो हम है ना अब देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। अगर आपके पास भी इस तरह का प्रॉब्लम होगा तो आप भी अपने से इसको ठीक कर सकते हैं। और ये ऑन होता है, देखिए मैं ऑन करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, बैटरी में कोई मसला नहीं है, किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस इसका जो मसला है वो ये है कि जो है ना साउंड नहीं आता है। तभी हम इसको खोलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि इसमें मसला क्या है। अब यहाँ से खोलते हैं, थोड़ा सा टाइट होता है। बहरहाल हमको तो खोलना है, रिपेयर करने के लिए तो इसको खोलना ही पड़ेगा। तो ट्राई करते हैं कि आखिर ये किस तरह से खुलेगा। पहले इस ढक्कन को हटा लिए, फिर उसके बाद हम खोलते हैं। इतना आसानी से नहीं खुलेगा, इसके लिए हमको इससे अगर नहीं होगा तो हमको लग रहा है इसको पिलास से खोलना पड़ेगा, क्योंकि गोंद से चिपका रहता है। अच्छी क्वालिटी की है, इसीलिए जो है ना इसका थोड़ा सा बढ़िया से चिपकाया हुआ है। बहरहाल हम इसको किसी तरह खोलते हैं। इतनी आसानी से जो है ना वो ऊपर का जो ढक्कन होता है ना वो नहीं खुलता है, पीछे वाला तो थोड़ा सा आसान होता है। इसको हम पिलास से खोलते हैं। देखिए, इसको थोड़ा सा हम हल्का सा जोर लगाएंगे और ये बाहर आ गया। देख लीजिए, ये थोड़ा सा गोंद से ही चिपका रहता है, इसलिए अभी हम इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं चेक करके आखिर वायर टूटा है कि स्पीकर ख़राब है। ज़्यादातर मसला में जो है ना वायर ही टूटा रहता है। इसको हम पहले सोल्डरिंग से बाहर कर लेते हैं और फिर इसको चेक करते हैं। मल्टीमीटर से चेक करते हैं, इसका वायर टूटा होगा तो पता चल जाएगा। वैसे तो वायर तो टूटा ही है, या तो स्पीकर ख़राब होगा। पहले हम चेक करते हैं, कुछ रीडिंग आनी चाहिए इसमें। अगर सही होगा तो कुछ रीडिंग वहाँ पर शो करेगा, और अगर नहीं होगा तो कुछ भी नहीं शो करेगा। ये देखिए, कुछ भी शो नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं वायर जो है ना टूटा हुआ है, जॉइंट नहीं है। इसको हम बाहर निकालते हैं, गांठ को खोलते हैं और फिर उसके बाद वायर कट करके देखते हैं। पहले इस वायर को हम खींचेंगे, अगर टूटा होगा तो वो जहाँ से टूटा होगा ऑटोमेटिक वो बाहर आ जाएगा। देखिए, ये देखिए वहीं से टूटा है, जहाँ से मूव होता रहता है ना वहीं से टूटा है। अक्सर यहाँ से वायर टूट जाता है क्योंकि ये मूव होता रहता है, इसीलिए। अभी हम इसको जो है ना जहाँ से टूटा है वहाँ से काट के फेंक देते हैं और फिर उसके बाद इसको हम चेक करेंगे और इसको जो है ना कनेक्ट करेंगे। थोड़ा सा कट करता हूँ, उसके बाद इसमें सोल्डरिंग लगाता हूँ पहले। वीडियो को हम फॉरवर्ड कर देंगे। हम इसमें गांठ लगाते हैं और जो है ना इस तरफ वाला का हम जोड़ देते हैं। फिर उसको चेक करते हैं कि आखिर उसमें भी यही प्रॉब्लम होगा, क्योंकि वो नज़दीक जहाँ पर वो मूव होते होते जो है ना वो जड़ में टूट जाता है, जिसकी वजह से जो है ना ये प्रॉब्लम आता रहता है। कई बार तो ये होगा कि आपका एक तरफ का बजेगा, एक तरफ का नहीं बजेगा। तो आदमी एक से काम चलाता है, फिर दोनों जब ख़राब होता है तो उसके बाद तो कोई अब ऑप्शन ही नहीं है बनाने के अलावा। तो पहले हम इसको अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर देते हैं, फिर इसको पैक करके बैटरी की तरफ खोलेंगे। उसको भी ऐसे ही जोड़ करके
अब इसको हम पैक कर देते हैं, इसे का भी ढक्कन लगा देते हैं। तो जिधर से कंट्रोल बोर्ड लगा है, चार्जिंग का ऑप्शन दिया हर, मतलब इस तरफ का जो है ना सही हो चुका है। अब इस तरफ हम खोलते हैं और इसको भी देखते हैं, इसमें भी यही होगा। वीडियो को हम फॉरवर्ड कर देते हैं क्योंकि खोलने में थोड़ा टाइम लगता है। इसको भी प्लास से ही खोलना पड़ेगा। हल्का सा इसको जो है दाबेंगे ताकि टूटे ना, और फिर उसके बाद हल्का सा जोर लगा के आगे की तरफ खींचेंगे और ये निकल जाएगा। बैटरी निकालने की ज़रूरत नहीं है, हम यहीं से वायर को जो है ना अलग करते हैं और फिर जहाँ से टूटा होगा चेक करके काट के उसको हटा देंगे और फिर वहीं से जोड़ देंगे। वायर को हम सोल्डरिंग से पहले अलग कर लेते हैं। अब इसको इसमें से निकालते हैं, थोड़ा ज़्यादा टाइट है। पहले इसको भी चेक करते हैं, इसमें भी यही मसला है क्योंकि आवाज़ नहीं आ रही थी। तो यहाँ से पहले हम कट कर देते हैं। वो जड़ के पास जो है ना अक्सर ब्लूटूथ में वहीं से जो है ना वो टूट जाता है। मूव होते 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 ज़्यादा पुराना होने के बाद जो है ना वहाँ से वो टूट जाता है। इसमें भी पहले हम सोल्डरिंग लगाते हैं कट करने के बाद, फिर इसको चेक करके फिर इसको भी जो है ना सेट कर देंगे। थोड़ा सा इसमें जो है जोड़ दिए हैं, थोड़ा वीडियो हम कट कर दिए हैं ताकि वीडियो लंबी ना हो, और इसमें मास्किंग टेप लगा देते हैं ताकि आपस में टच ना हो। इसको अच्छी तरह से हम जैसा था वैसे ही पैक कर देते हैं। अब ये हो गया रेडी। अब इसको थोड़ा सा हम बजा करके चेक कर लेते हैं, वैसे सही हो गया। फिर भी यकीन के लिए तो मोबाइल में कनेक्ट करके फिर हम थोड़ा सुन लेते हैं ताकि पता चले कि हाँ सही हो चुका है। पहले हम कनेक्ट करवाते हैं, फिर कोई म्यूज़िक बजा करके देखते हैं। वैसे सही है, ऐसी कोई बात नहीं है।
अब हम चलते हैं यूट्यूब में और वहीं से हम सुन लेते हैं थोड़ा सा, ताकि हमको यकीन हो जाए। कोई सॉन्ग प्ले करके देखते हैं। इसमें रिकॉर्डिंग शायद नहीं हो पा रही हो, लेकिन मैं कान में लगाता हूँ तो आवाज़ आ रही है, दोनों ही में आवाज़ आ रही है। तो और ये जो ब्लूटूथ है ना, वो सही हो चुका है, बस सिर्फ वहाँ से वायर थोड़ा सा वो टूटा था। मैं पहले आगे भी नेक्स्ट करके देख रहा हूँ, सही है, काफ़ी बढ़िया साउंड आ रहा है।